ओके सो आज बाबा जानी की बर्थडे है तो हम चाइनीज़ बनाएंगे उनका फेवरेट एंड थैंक यू पैलेस बेकरी फॉर दिस लवली प्रेजेंट एंड ये अभी कॉर्न चाट बन रही है एंड ये क्रीमी रशियन सैलड दिस इज़ मैक्रोनी और ये कर्ड है इसे उर्दू में क्या कहते हैं और अब बनेंगे चाइनीज़ राइस और ये आपको पता है बहुत इजी है बताया हुआ है ये यखनी है सूप के लिए और ये इसकी सारी चीज़ें हैं। उप्स नहीं ये चिकन KFC फ्राइड चिकन है और इसको तलने के लिए डाल देते हैं एंड गाइस जस्ट चेक आउट द क्रंच इट वाज सुपर डिलीशियस। They're trying to send me food, let's review it. They've sent me burgers. I really like them. They're really delicious. Highly recommended. Okay, so अब बनेगा रेस्टोरेंट स्टाइल शेज़वान या आप इसे कम पाव भी कह सकते हैं। आपने सबसे पहले चिकन को फ्राई कर लेना है सारे इटालियन हर्ब्स लगा के एंड देन केचप डालना है एंड इट्स रेडी। ये सूप बन रहा है एंड इट्स रेडी।